हेलो बच्चों, कैसे हैं आप। स्वागत है आपका मेरे चैनल किड्स लर्निंग में। आज हम साउंड ऑफ आई लिखना और पढ़ना सीखेंगे, जिस वर्ड के बीच में आई अल्फाबेट आता है। तो स्टार्ट करते हैं। ZIP जिप, LIP लिप, NIB निब, BIB बिब, BIN बिन, PIN पिन, TIN टिन, PIG पिग, BIG बिग, WIG विग, LID लिड, DID डिड। एक बार रिवाइज करते हैं। ZIP जिप, ZIP zip, LIP लिप, LIP lip, NIB निब, NIB nib, BIB बिब, BIB bib, BIN बिन, BIN bin, PIN पिन, PIN pin, TIN टिन, TIN tin, PIG पिग, PIG pig, BIG बिग, BIG big, WIG विग, WIG wig, LID लिड, LID lid, DIG डिड। DIG did। ठीक है बच्चों, Yes दीदी। तो इसके आगे हम साउंड ऑफ ओ अगली वीडियो में करेंगे।